So good morning students, today we will discuss the topic the trees and graphs, that comes under the unit 3 of the subject design and analysis of algorithm, and the subject code for the AKTU is KCS 503. Myself Amit Goyal, I am a student professor in Ajay Kumar Engineering College, Ghaziabad. So before knowing about the tree and that the graph data structure, we should know the linear and non-linear data structure. Linear data structure is a structure in which all the elements are stored sequentially and have only single level. जैसे कि हम array के अंदर देखते हैं, array के अंदर we will have only one level, so this is called linear data structure. In contrast, a nonlinear data structure is a structure that follows hierarchy, that is elements are arranged in multiple levels. So tree is the nonlinear data structure which will consist of the multiple levels. So the arrangement is in the multiple levels, right? So here we can see the example of a nonlinear data structure, that is a tree. Here we have the root node A having three children, B, C, D. B is having two children, E and F, and E has one children, G, and F has one children, H. So this is the, in this we can see this is level 0. This is level 0. At level 1, we have three nodes are there at level 1. At level 2, we have two nodes, and at level 3, again we have two nodes. Level, this is 2, this is 1. So this tree consists of four levels having different number of nodes. So in the given figure, we can assume the company hierarchy, where A represents the CEO of the company, B, C and D represent the managers of the company, E and F represents the team leaders, and G and H represents the team members. So hierarchy हम देखते हैं कि companies के अंदर भी hierarchy होती है. So in the same way, we are representing in the form of the tree. So this type of structure has more than one level, and this type of structure is known as the non-linear data structure. So हम किसी भी organization में काम करते हैं, वहाँ पे we will have the multiple levels or we will have the hierarchy from top to bottom. So a tree is a non-linear data structure that represents the hierarchy. A tree is a collection of nodes that are linked together to form a hierarchy. तो जितनी भी नोड्स होंगी दैट लिंक टू ईच अदर. सो वी हैव सम टर्मिनोलॉजीज वी कैन यूज इन अ ट्री. तो पहली क्या है आपकी रूट नोड. द टॉप मोस्ट नोड इन अ ट्री डेटा स्ट्रक्चर इज नोन एज द रूट नोड. अ रूट नोड इज अ नोड दैट डज नॉट हैव एनी पेरेंट. तो रूट नोड का कोई भी पेरेंट नहीं होगा. नाउ द नेक्स्ट पेरेंट ऑफ अ नोड. The immediate predecessor of a node is known as the parent of a node. Here predecessor means the previous node of that particular node. So अगर यहाँ पे हम देखते हैं, एक ये node है. So this is called the root node. This is the child node. And for, let us suppose it is A, this is B. For node B, A is the parent node. The immediate पहले वाली नोड होगी आपकी. तो चाइल्ड नोड, द इमीडिएट सक्सेसर ऑफ अ नोड इज नोन एज अ चाइल्ड नोड. तो इमीडिएट सक्सेसर कौन है इसका, ए का. मान लो एक बी है, ए और एक सी है. सो ए हैज टू चाइल्ड नोड्स. ओके, दिस इज चाइल्ड वन एंड दिस इज चाइल्ड टू. लीफ नोड. द लीफ नोड इज अ नोड दैट डज नॉट हैव एनी चाइल्ड नोड. इट इज ऑल्सो नोन एज द एक्सटर्नल नोड. अगर किसी की कोई और चाइल्ड नहीं है, दैट इज कॉल्ड द लीफ नोड, एंड ऑफ द लेवल. नॉन लीफ नोड
The non-leaf node is a node that has at least one child. It is also known as the internal node. So here we can see the tree structure. This is called root node. This all are leaf nodes. And this one is all are non-leaf nodes or internal nodes. So here we can see the next is path. A path is a sequence of consecutive edges from a source node to the destination node. Here edge is a link between two nodes. So if we have the two nodes are there. So here edge is a link between two nodes. There are two nodes A and B, and we'll connect A and B with some edge. So the linking between the two nodes is called an edge. Now siblings, all the children that have the same parent node are known as siblings. So let us suppose A is there, this is C, this is node D. So C and D are called the siblings because the C and D has the same parent. Degree, the number of children of a particular node is known as the degree. तो किसी की degree अगर हमें निकालनी है तो क्या करना है, number of children हमें check करने हैं. अगर A के आपके दो children है तो A की degree कितनी हो गई, 2 हो गई. C का कोई children नहीं है, D का कोई children नहीं है, तो C और D की degree 0 हो गई. Depth of the node, the length of the path from the root to the node is known as the depth of the node. Height of a node, the number of edges that occur in the longest path from the node to leaf node is known as the height of the node. तो किसी भी tree के में height हमें निकालनी है तो number of edge that occur in the longest path को check करेंगे हम, और उसके अंदर जो भी longest path होगा वो उसकी particular node की height होगी. Level of node, the number of edges that exist from the root node to the given node is known as the level of a node. तो जब हमने अभी पीछे देखा था लेवल 0, 1, 2, 3, 4, तो जिस भी नंबर आपका नंबर ऑफ एजेस दैट एग्जिस्ट फ्रॉम द रूट नोड से हम चेक करेंगे कि वो पर्टिकुलर नोड किस लेवल पर आ रही है. सो इफ देयर एन नंबर ऑफ नोड्स इन द ट्री देन देयर वुड बी एन माइनस वन नंबर ऑफ एजेस. तो ये फॉर्मूला में याद रखना, अगर हमारे पास एन नोड्स है तो वी विल हैव एन माइनस नंबर, मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस कितनी होंगी हमारे पास, एन माइनस वन होंगी. सो दिस इज द कंप्लीट स्ट्रक्चर वी कैन सी. Here is a tree. Here we can see that particular node A is not having any parent node, so it is called the root node, which comes under level 0. B and C are the at level 1. D, E, F, G are at level 2. So अगर ये आपका H child node है, कोई node है, तो उसका parent कौन होगा, उसके just predecessor यानी कि D होगा. तो इसके लिए एच के लिए पेरेंट नोड कौन होगा, डी होगा. और सी का अगर आप देखते हैं यहां पे कि दोनों आपके सेम लेवल पे हैं, एफ और जी दोनों का पेरेंट सेम है, तो एफ एंड जी सेट टू बी द सिबलिंग्स. और एच आई जे जो आपका लेवल 3 पर है, जिनका कोई पेरेंट नहीं है, जिनका कोई चिल्ड्रन नहीं, सॉरी, वो क्या कहलाएंगे, आपके लीफ नोड. तो यहां पर देख सकते हो आप एच आई जे एफ और जी का कोई भी चिल्ड्रन नहीं है, तो दे आर कॉल्ड द लीफ नोड. तो टाइप ऑफ द ट्री डेटा स्ट्रक्चर, जनरल ट्री. द जनरल ट्री इज वन ऑफ द टाइप्स ऑफ द ट्री डेटा स्ट्रक्चर. इन द जनरल ट्री अ नोड कैन हैव आइदर 0 और मैक्सिमम एन नंबर ऑफ नोड्स. देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन इम्पोज्ड ऑन द डिग्री ऑफ द नोड. द नंबर ऑफ नोड्स दैट अ नोड कैन कंटेन. The topmost node in a general tree is known as the root node.
द चिल्ड्रन ऑफ द पेरेंट नोड एज नोन एज सब ट्रीज. तो दिस इज जनरल ट्री, डिग्री जीरो या एन कुछ भी हो सकती है इसकी, एन माइनस वन कुछ भी हो सकती है. नाउ वी विल हैव सम स्पेसिफाइड ट्रीज, इट इज कॉल्ड बाइनरी ट्री. वी हैव सम कैरेक्टरिस्टिक्स वी हैव टू मेंटेन. सो हियर बाइनरी नेम इटसेल्फ सजेस्ट टू नंबर्स दैट इज जीरो एंड वन. तो बाइनरी का मीनिंग क्या होता है, दो दो जीरो और वन इसके अंदर हम लेंगे. सो इन अ ट्री, इन ईच नोड इन अ ट्री कैन हैव एट मोस्ट टू चाइल्ड नोड्स. Here at most means whether the node has zero number of nodes, one number of nodes or two number of nodes. तो या तो zero होगी या one होगी, at most two इसकी children हो सकते हैं. So in the given diagram, the given tree, we can see that node 8 has two children, 3 and 10. 3 has one children, 3 has one children 1 and another children is 6. 6 has two children, 4 and 7. 10 has one children 14 and 14 and one children 13. तो किसी भी अगर डिग्री हम कैलकुलेट करते हैं तो इसकी डिग्री कितनी है, यहाँ पर 2 है. 3 की डिग्री कितनी है, यहाँ पर 2 है. 10 की डिग्री कितनी है, 1 की डिग्री 0, 6 की डिग्री 2, 14 की डिग्री 1, 4 की 0, 7 की 0 और 13 की 0. तो किसी भी नोड की डिग्री ना 2 से ज्यादा है और 0 या 1 या 2 मैक्सिमम हो सकती है. सो अ बाइनरी ट्री इज द हायरार्किकल डेटा स्ट्रक्चर इन विच ईच नोड हैज एट मोस्ट टू चिल्ड्रन, जनरली रेफर्ड एज लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड. तो या तो लेफ्ट चाइल्ड होगा या राइट चाइल्ड होगा, क्योंकि दो ही होने. एंड ईच नोड कंटेन्स 3 कंपोनेंट्स, पॉइंटर टू लेफ्ट सब ट्री, पॉइंटर टू राइट सब ट्री, डेटा एलिमेंट. उसके अंदर एलिमेंट आपका क्या होगा. जब टॉप मोस्ट नोड इन द ट्री इज कॉल्ड द रूट, तो क्यों पता ही है. एन एम्प्टी ट्री इज रिप्रेजेंटेड बाय द नल पॉइंटर. तो कोई आपका एम्प्टी ट्री कोई नोड नहीं होगी, उसको नल पॉइंटर से शो करेंगे. सो इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द बाइनरी ट्री. तो दिस इज वन नोड. तो एवरी नोड हैज द, वी कैन सी पॉइंटर टू द लेफ्ट सब ट्री. So there is a pointer to the left subtree and the pointer to the right subtree. And in this we will have the value or the element of the node. So each and every node has divided into 3 cells. One cell is for left subtree, second is for right subtree, and the middle element will be for the value. So yahan pe koi agar nahi hai aapka, koi children nahi hai aapka, so there is no left subtree and right subtree. So we'll put the crossover there. So in the above tree, node 1 contains 2 pointers, pointer 1 and pointer 2, that is left and the right pointer pointing the left and the right node respectively. The node 2 contains both the nodes left and right, therefore it has 2 pointers. The node 3, 5 and 6 are the leaf node, so all the nodes contain null pointer on both the left or राइट पार्ट. ठीक है, व्हाट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ द बाइनरी ट्री. सो प्रॉपर्टीज देख लेते हैं बाइनरी ट्री की. एट ईच लेवल ऑफ आई द मैक्सिमम नंबर ऑफ नोड्स इज 2^i. तो किसी भी लेवल पे हम देखते हैं उसका जो मैक्सिमम नंबर नोड्स कितनी होगी, 2^i होगी. द हाइट ऑफ द ट्री इज डिफाइंड एज द लॉन्गेस्ट पाथ फ्रॉम द रूट नोड टू द लीफ नोड. तो हाइट का तो पता ही है कि रूट नोड से देखेंगे वो पर्टिकुलर नोड लॉन्गेस्ट डिस्टेंस कितना है, दैट इज कॉल्ड द हाइट. सो इन जनरल द मैक्सिमम नंबर ऑफ नोड्स पॉसिबल एट हाइट h इज 2^0+1+2 up to h. सो दिस 2^h+1-1. सो दिस इज द हाइट ऑफ द ट्री. द मिनिमम नंबर ऑफ नोड्स पॉसिबल एट हाइट h इज इक्वल्स टू h+1. तो ये आपकी मिनिमम नंबर ऑफ पॉसिबल नोड्स होंगी एट हाइट h, दैट इज h+1. इफ द नंबर ऑफ नोड्स इज मिनिमम देन द हाइट ऑफ द ट्री वुड बी मैक्सिमम. तो जितनी कम आपकी नोड्स होंगी हाइट उस ट्री की उतनी ज्यादा होगी. कन्वर्सली इफ द नंबर ऑफ नोड्स इज मैक्सिमम द हाइट ऑफ द ट्री वुड बी मिनिमम. नाउ हाउ टू रिप्रेजेंट
the binary. A binary data structure is represented using two methods. So first one is the array representation and number two is the linked list representation. तो यहाँ पे एक example लिया है, having 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nodes are there. So in the number one array representation, in array representation of a binary tree, we use one dimensional array to represent a binary tree. Number two is linked list representation. So we use a double linked list to represent a binary tree. In a double linked list, every node consists of three fields. तो सबके तीन फील्ड होंगे आपके हर नोड के. फर्स्ट फील्ड फॉर स्टोरिंग लेफ्ट चाइल्ड एड्रेस, सेकंड फॉर स्टोरिंग द एक्चुअल वैल्यू और एक्चुअल डेटा, एंड द लेफ्ट एंड द थर्ड विल स्टोर द एड्रेस ऑफ द राइट चाइल्ड. ओके, सो इन द लिंक लिस्ट रिप्रेजेंटेशन अ नोड हैज द फॉलोइंग स्ट्रक्चर. The binary tree can be represented using dynamic memory allocation of a node in a linked list. So this is the code for creating a or declaring the node. Struct node, we are using the structure node information, the left subtree, the pointer for the left subtree and pointer for the right subtree. So the above example of the binary tree represent using linked list is shown as here. Left subtree, the address of the left subtree, the address of the right subtree. Here, left subtree, right subtree. If there is some leaf node, then we'll push the null, use the null pointer in both the sides, right? The G has only right subtree, so we will use the right child pointer. So now the types of the binary tree. There are four types of binary tree: full, proper or strict binary tree, number one, number two, complete binary tree, number three, perfect binary tree, and number four is degenerate binary tree. तो एक एक करके देखते हैं कि पहले में क्या है, दूसरे में क्या है, तीसरे में क्या है और चौथे में क्या है. सो पहला आपका आइदर फुल, तो फुल भी बोलते हैं, प्रॉपर भी बोलते हैं और स्ट्रिक्ट बाइनरी ट्री बोलते हैं. सो द फुल बाइनरी ट्री इज ऑल्सो नोन एज अ स्ट्रिक्ट बाइनरी ट्री. द ट्री कैन ओनली कंसिडर्ड एज फुल बाइनरी ट्री If each node must contain either 0 or 2 children. तो binary tree के अंदर हमने पहले बताया था कि या तो 0 node होंगी या 1 होगी, 0 children होगा, 1 होगा या 2 होगा. लेकिन जो आपका full या strict binary tree होगा उसके अंदर जो आपकी node होंगी या तो 0 होंगी या 2 होंगी, 1 नहीं होगी, ये ध्यान रखना है हमें. So in the given tree we can observe that each node is either containing 0 or 2 children. तो A के 2 children है, D और E के 0 है. Therefore, it is a full binary tree. What are the properties of the full binary tree? The number of leaf nodes is equal to the number of internal nodes plus 1. So, number of leaf nodes now is 1, 2, 3. And rest are the internal nodes. So, 1, 2. So, number of leaf nodes is how many? Internal nodes, that is 2 plus 1, 3. So, number of leaf nodes will be number of internal nodes plus 1. The maximum number of nodes is the same as the number of nodes in the binary tree, that is 2^(h+1-1). ये maximum number of nodes होंगी, the minimum number of nodes कितनी होंगी? 2^(h), 2 × h − 1. And the minimum height of the full binary tree is log(n+1)/2−1. Now complete binary tree. In a complete binary tree, all the levels of a tree are filled entirely except the last level. In the last level, nodes might or might not be filled fully. Also, let's note that all the nodes should be filled from the left. So, left से fill करना शुरू होगा आपका. सभी के अंदर आपका देखिएगा, यहाँ भी दो हैं, यहाँ भी दो हैं, यहाँ भी दो हैं, यहाँ पर एक है. So the given tree is a complete binary tree because all the nodes are completely filled. And the nodes in the last level are added at the left first. So jitni bhi nodes hongi completely filled hongi aur jo addition hoga wo left side se hoga. Properties of complete binary tree. The maximum number of nodes in a complete binary tree is
टू रिस्ट पावर एच प्लस वन माइनस वन, मिनिमम नंबर ऑफ नोड्स टू रिस्ट पावर एच, द मिनिमम हाइट लोग एन प्लस वन बेस टू माइनस वन. नाउ द थर्ड इज परफेक्ट बाइनरी ट्री. अ ट्री इज अ परफेक्ट बाइनरी ट्री इफ ऑल द इंटर नोड्स हैव टू चिल्ड्रन एंड ऑल द लीफ नोड्स आर एट द सेम लेवल. सो हियर टू ट्रीज आर देयर. इसमें जो देख के बता सकते हैं कि आपका कौन सा परफेक्ट बाइनरी ट्री होगा. तो ऑल द लीफ नोड्स आर एट द सेम लेवल. यहाँ पे लीफ नोड्स यहाँ पे सेम लेवल पे है सारी की सारी. सो दिस इज द परफेक्ट बाइनरी ट्री. सो द बिलो ट्री इज नॉट अ परफेक्ट बाइनरी ट्री बिकॉज ऑल द लीफ नोड्स आर नोड एट द सेम लेवल. तो ये वाला जो आपका ये लेवल वन पर है, ये लेवल टू पर है, ये लेवल थ्री पर है. सो दिस इज नॉट द परफेक्ट बाइनरी ट्री. Although this is the perfect binary. Now degenerate binary tree four type. The degenerate binary tree is a tree in which all inter nodes have only one children. So सभी का children one होगा. The given tree is a degenerate binary tree because all the nodes have only one children. It is also known as the right skewed tree as all the nodes have the right child only. तो अगर right में है तो right skewed होगा और left में है तो it is also called लेफ्ट स्क्यूड बाइनरी ट्री. राइट, चिल्ड्रन सबका एक ही हो मैक्सिमम. नाउ ट्रैवर्सिंग इन अ बाइनरी ट्री, अगर ट्री में हमें ट्रैवर्स करना है तो कैसे कर सकते हैं. सो वी हैव थ्री मेथड्स आर देयर. वी हैव इन ऑर्डर ट्रैवर्सल, पीरियड ऑर्डर ट्रैवर्सल एंड पोस्ट ऑर्डर ट्रैवर्सल. तो एक यहां पर एग्जाम्पल लेते हैं हम. इसमें ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के नंबर ऑफ नोड्स होंगी, इनका ट्रैवर्सल करेंगे इन द इन ऑर्डर ट्रैवर्सल. सो इन इन ऑर्डर ट्रैवर्सल पहले क्या कल देखेंगे हम, लेफ्ट चाइल्ड होगा, फिर रूट होगा, फिर राइट चाइल्ड चेक करेंगे. सो इन इन ऑर्डर ट्रैवर्सल द रूट नोड इज विजिटेड बिटवीन द लेफ्ट चाइल्ड एंड द राइट चाइल्ड. तो रूट नोड कहां पर आएगी, लेफ्ट चाइल्ड राइट चाइल्ड के बीच में आएगी. इन दिस ट्रैवर्सल द लीफ चाइल्ड नोड इज विजिटेड फर्स्ट, देन द रूट नोड इज विजिटेड एंड लेटर वी गो फॉर द विजिटिंग द राइट चाइल्ड नोड. सो दिस इन ऑर्डर ट्रैवर्सल इज एप्लीकेबल फॉर एवरी रूट नोड ऑफ ऑल सब ट्रीज इन द ट्री. सो इन ऑर्डर ट्रैवर्सल अगर यहां पर देखते हैं गिवन आपका, तो पहले हमें क्या देखना है, लेफ्ट चाइल्ड. तो ए का लेफ्ट चाइल्ड कौन है, बी. बी का लेफ्ट चाइल्ड कौन है, डी. डी का लेफ्ट चाइल्ड कौन है, आई. तो पहले यहां पर आई का कोई लेफ्ट चाइल्ड नहीं है, ना ही कोई राइट है, तो पहले आई आएगा. अब आई के बाद क्या देखना है, रूट देखना है, तो फिर आई के बाद डी आएगा. तो पहले आई आया, फिर डी आया, और फिर राइट चाइल्ड देखना हमें. तो इसके बाद फिर आपका जी आया. अभी लेफ्ट साइड पूरा हो गया इसका, लेफ्ट के बाद रूट देखना है तो बी आ गया. इसके बाद बी के बाद इसका फिर राइट देखते हैं तो एफ. अब इसका ए का पूरा लेफ्ट हो गया, इसके बाद आपका यहां पर ए आया. अब राइट साइड में आएंगे तो लेफ्ट, यहां पर राइट, राइट में फिर लेफ्ट देखते हैं, लेफ्ट में कोई नहीं है, फिर जी आएगा यहां पर. इसके बाद जी आ गया, देन राइट साइड में कौन है इसका, के है, तो के आ गया. इसके बाद लेफ्ट पूरा हो गया तो रूट पे चलते हैं तो सी आ गया. देन राइट में आपका कौन आया, एच आया. तो ये आपका हो गया क्या, पूरा आपका इन ऑर्डर ट्रैवर्सल हो गया गिवन ट्री का. ठीक है, नाउ इन प्री ऑर्डर ट्रैवर्सल में क्या देखते हैं, पहले रूट आएगा, फिर लेफ्ट चाइल्ड आएगा, फिर राइट चाइल्ड आएगा. ठीक, इन ऑर्डर के अंदर पहले लेफ्ट, प्री ऑर्डर के अंदर पहले रूट. सो इन प्री ऑर्डर ट्रैवर्सल द रूट नोड इज विजिटेड बिफोर द लेफ्ट चाइल्ड एंड राइट चाइल्ड नोड्स. इन दिस ट्रैवर्सल द रूट नोड इज विजिटेड फर्स्ट, देन इट्स लेफ्ट चाइल्ड एंड लेटर द राइट चाइल्ड वी विल विजिट. सो दिस प्री ऑर्डर ट्रैवर्सल इज एप्लीकेबल फॉर एवरी रूट नोड ऑफ ऑल सब ट्रीज इन द ट्री. सो प्री ऑर्डर ट्रैवर्सल देखते हैं, पहले हम क्या देखना है, रूट देखना हमें. तो पहले यहां पे रूट हमारा क्या आ गया, ए आ गया, रूट यहां पे ए आ गया. फिर लेफ्ट में जाएंगे तो लेफ्ट में फिर ये बी आया, दिस इज द रूट, तो बी आ गया. फिर लेफ्ट में जाएंगे तो यहां पे डी आ गया. फिर लेफ्ट में जाएंगे तो यहां पे रूट आपका आपका आई आ गया. अब ये पूरा हो गया, अब इसके बाद क्या बचा हमारा, राइट चाइल्ड. तो ये जी हो गया, फिर राइट चाइल्ड आपका ये एफ हो गया, फिर राइट में आपका रूट आ गया, दैट इज सी.
फिर यहाँ पे लेफ्ट माइंड फिर रूट चेक करा तो जी आया, फिर इसका राइट चेक किया तो पी आ गया, और फिर इसका राइट दिया तो हमने एच आ गया। सो दिस इज द पीरियड ऑफ ट्रैवर्सल। तो पीरियड ऑफ ट्रैवर्सल के अंदर क्या देखा हमने, पहले हमें रूट हर सब ट्री की पहले रूट चेक करना है, फिर लेफ्ट चाइल्ड एंड देन आफ्टर दैट वी विल मूव टू द राइट चाइल्ड। नाउ द पोस्ट ऑर्डर ट्रैवर्सल। अब पोस्ट ऑर्डर के अंदर क्या करना है, पहले लेफ्ट चाइल्ड को देख ट्रैवर्स करना है, फिर राइट चाइल्ड को, देन रूट को लेंगे हम, सबसे लास्ट में रूट को लेंगे। सो इन द पोस्ट ऑर्डर ट्रैवर्सल द रूट नोड इज विजिटेड आफ्टर लेफ्ट चाइल्ड एंड द राइट चाइल्ड। इन दिस ट्रैवर्सल लेफ्ट चाइल्ड नोड इज विजिटेड फर्स्ट, देन इट्स राइट चाइल्ड एंड देन द रूट नोड। सो दिस इज रिकर्सिवली परफॉर्म्ड अंटिल द राइट मोस्ट इज नोड इज विजिटेड। सो पोस्ट ऑर्डर ट्रैवर्सल देखते हैं यहां पर, पहले लेफ्ट चाइल्ड, तो ए का लेफ्ट, बी, बी का लेफ्ट, डी, डी का लेफ्ट, आई, तो पहले हमारा आई आया। फिर राइट चाइल्ड देखेंगे तो डी का लेफ्ट राइट चाइल्ड कौन है, जे। फिर रूट नोड पाएंगे हम डी, फिर इसका लेफ्ट पूरा हो गया, इसका राइट आएगा, इसका राइट कौन है, बी का राइट कौन है, एफ, तो पहले एफ आ गया, फिर रूट को देखना है, बी आ गया। अब बी के बाद हमें राइट साइड चलना है, लेफ्ट, ए का लेफ्ट पूरा हो गया, डी का राइट देखना है, ए का राइट के अंदर सी, सी का लेफ्ट कौन है, जी, और जी का लेफ्ट कोई नहीं है, तो इसके राइट में जाएंगे, तो राइट में कौन मिला हमें, के मिला, इसका पेरेंट यानी कि ये, इसके बाद जी, इसके बाद फिर सी पे जाते हैं, सी पे जाके देखते हैं राइट चाइल्ड कौन है इसका, एच है, फिर सी आएगा और फाइनली बाद में ए आएगा। तो पोस्ट ऑर्डर के अंदर पहले लेफ्ट देन राइट देन रूट नोड। तो बच्चों आज इतना ही रखते हैं, मिलेंगे, थैंक यू वेरी मच।